अस्सलामुअलैकुम। आप लोग कैसे हैं? अल्लाह करे आप लोग ठीक हो, खुशहाल हो, अपने घर में खुश रहें, आबाद रहें। और आज हम बना रहे हैं कबाब पराठा। अब देखो बच्चे खाएंगे तो उस रोल पराठा भी कर देंगे उसको हम। और उसके लिए हम आम जो आटा गूंदा हुआ होता है वो आटा गूंदा हुआ है, इसके अंदर घी लगा के अब हम पेड़ा तैयार कर रहे हैं। इस तरह से ये हम पराठे का पेड़ा तैयार कर रहे हैं। ये हमने पेड़ा तैयार कर लिया। इसी तरह सारे पेड़े हम बना के रख देंगे और फिर आपको पराठा बना के दिखाते हैं। पराठा सेक रही हूँ और क्योंकि छोटे छोटे पराठे बना रही हूँ, इसके अंदर कबाब का रोल बनाएंगे हम। और ये मैं सेकते हुए दिखा रही हूँ आप लोगों को किस तरह पराठे सेकती हूँ। जिस तरह से बरसात का मौसम चल रहा है इस लिहाज से ये ऐसी डिशें बनाने में बहुत मज़ा आता है। जैसा कि आपने देखा हो, कल हमने सूप बनाया था और सैंडविच बनाए थे। आज मैंने सोचा बच्चों को कबाब के कीमा तो तैयार रखा था फ्रिज में, पहले कबाब बनाए थे उसका, तो मैंने सोचा चलो रोल पराठे बना देते हैं तो ये बच्चे ज़रा शौक से खा लेते हैं। तो इसलिए, और मौसम भी ऐसा अच्छा प्यारा मौसम हो रहा है तो इस लिहाज से बना रहे हैं। और बाज़ार से ज़्यादा अच्छे सफाई के और जायकेदार घर में बनेंगे। और जो भी बनाऊंगी सब आपके सामने बनाऊंगी। ये कबाब का कीमा रेडी करके रखा हुआ है, अब इसके कबाब फ्राई होंगे। और इसके लिए मैं ज़रा कम क्रिस्पी पराठा बनाती हूँ, और वैसे मैं आपको क्रिस्पी पराठा बनाना भी दिखाऊंगी। हमारे गर्मा गर्म पराठे बिल्कुल तैयार हो गए। अब हम कबाब फ्राई कर रहे हैं। ये देखिए ये हो रहे हैं हमारे कबाब फ्राई। और अब इसके बाद अब हम आपको दस्तरखान पे दिखाते हैं किस तरह खाएंगे। इसके रोल तैयार करते, तो ये हमने रोल तैयार करना है, इसके अंदर रखेंगे हम। ये हमने देखें कबाब रख दिए पराठे में। ये हमने कबाब रखा पराठे में, इसके अंदर डालें हम चटनी। अच्छी तरह से इसमें जितनी खा सकते हो उतनी चटनी डालें, जितनी जिसको मिर्ची बर्दाश्त हो उतनी चटनी डालें। और थोड़ा सा डालेंगे हम इसके अंदर केचप। और इसके अंदर डालेंगे हम थोड़े से प्याज के लच्छे। और अच्छी तरीके से हम इसको अब फोल्ड करेंगे इस तरीके से, इस तरीके से। ये हमारा रोल पराठा तैयार हो गया। इसी तरह से हम दूसरा पराठा तैयार करते हैं। हमारे जायकेदार कबाब पराठे और ये रोल पराठे तैयार हैं हमारे। और जितने देखने में अच्छे लग रहे हैं इतने खाने में अच्छे लगेंगे। अल्लाह करे आपको मेरी रेसिपी पसंद आए, और जो कोई खाएगा तो कबाब के साथ खाएगा या रोल बना देंगे। और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और खुश रहें, आबाद रहें। और अल्लाह ताला आपके दस्तरखानों में बरकत दे। अब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।